दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए फ्रेंड, हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को इंक्रीज कर पाओगे, वो भी बिना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के डाउनलोड किए। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलता है जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम का एक सेटिंग है, इसको आप जितना चाहेंगे उतना अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पहला सेटिंग कर ले। तो दूसरा जो सेटिंग है, दूसरा नंबर का सेटिंग, यहाँ पे देखिए वॉल्यूम बटन का है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो सेटिंग देखने को मिलेगा, एक मीडिया वॉल्यूम का, एक रिंगटोन वॉल्यूम का। तो आपको यहाँ पे रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, ठीक है, बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मोनो ऑडियो। दोस्तों ये आपके फ़ोन के अंदर ये सेटिंग बंद होता है, इस सेटिंग को सिर्फ आपको ऑन कर देना है। जब मोनो ऑडियो के सेटिंग ऑन कर देंगे तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना, जो स्पीकर का, वो 500 गुना तेज हो जाएगा। तो यहाँ पे ये 3 नंबर का सेटिंग है। अब हम 4 नंबर का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपके घर में कोई सुई या पिन होगा, आपको ले लेना है। आप कोई नया में जब फ़ोन खरीदे थे तो उस समय आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ सही आ रहा था। जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होता है उसी तरह आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर डस्ट या कचरा चला जाता है। तो आपको इस सुई या पिन से इसको साफ़ कर लेना है। कुछ इस तरीके से देखिए दोस्तों, इस तरीके से अगर आप साफ़ कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा, बिल्कुल आपका फ़ोन की आवाज़ तेज़ हो जाएगा। 100% 100% तेज आपका फ़ोन का आवाज़ जो है ना 100% तेज होएगा। तो दोस्तों आप अभी जाएं और अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को अप्लाई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपके फ़ोन का आवाज़ कितना ज़्यादा इंक्रीज हो गया। तो आई होप दोस्तों वीडियो में हम इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे, हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक ले बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।